पड़ोसी किसान के खेतों के काम को पूरा करने के बाद मैं AK-47 को लेके वापस घर आ जाता हूँ और इसी समय अपना बल्लू भी भूमिपुत्र को लेकर घर पहुँचता है। फिर हम भूमिपुत्र में नांगर फांद लेते हैं, जिसमें मैं बल्लू का हेल्प करता हूँ और फिर AK-47 से नांगर निकाल कर रोटर फीट करने में बल्लू हेल्प करता है, जिसको लेकर मैं अपने बैगन के पौधों से भरे खेतों की मताई के लिए आ जाता हूँ। फिर रोटर को 1000 RPM में चलाकर बैगन के पौधों को मिट्टी में दफना देता हूँ, क्योंकि कुछ दिनों बाद हम इन खेतों में धान की रोपाई कराएंगे। बोलो जय सिया राम।